हेलो, वेलकम टू रोशनी स्पार्क। आज हम बात करने वाले हैं बच्चों की सर्दी और खांसी के बारे में। बच्चों को सर्दी खांसी क्यों होती है और इसके घरेलू उपचार क्या है, ये आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले तो हम उसकी सर्दी खांसी क्यों होती है ये जानेंगे। तो जो हमारे बच्चे जब तक 1 साल के हो जाते हैं तब तक उनमें सर्दी और खांसी ज़्यादातर हो जाती है और क्योंकि उनकी जो इम्यून सिस्टम होता है वो बहुत वीक होता है और इस वजह से बच्चों को सर्दी और खांसी हो जाती है। और दूसरा कि हम हमारे बच्चे को लेकर कहीं वैकेशन पे गए या तो कहीं वेदर चेंज हो जाता है, इस वजह से भी बच्चों को सर्दी खांसी हो जाती है। तो इसके कुछ घरेलू उपाय हैं, ये हम जानेंगे। तो सबसे पहले जैसे ही आपको पता चलता है कि आपके बेबी को सर्दी और ज़ुकाम हो रहा है तो आप उसको ब्रेस्ट फीड करवाइए। जो ब्रेस्ट मिल्क होता है उसमें एंटीबॉडी प्रॉपर्टी होती है, वो एक मेडिसिन की तरह काम करता है। और ब्रेस्ट मिल्क आपके बेबी को इम्यूनिटी ज़्यादा करवाता है, इंक्रीज करता है, वो बहुत ही अच्छा होता है। आपको अप टू 1 ईयर तक अपने बेबी को ब्रेस्ट मिल्क देना ही चाहिए। अगर आपका बेबी 6 महीने से बड़ा है, आप उसे फॉर्मूला सॉलिड या कुछ भी दे रहे हो, लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा ब्रेस्ट फीड करवाना चाहिए। इससे जो दूसरे बच्चे होते हैं उसके मुताबिक ज़्यादा फिट रहते हैं आपके बच्चे, अगर आपका बेबी ब्रेस्ट फीड आप करवाते हैं तो। फिर जो दूसरा है कि आप अपने बेबी को स्टीम दीजिए। स्टीम में कुछ नहीं करना है, सिर्फ एक जो इलेक्ट्रिक स्टीमर आता है उसमें पानी भरना है और बाथरूम में चालू कर देना है। 15 मिनट के बाद बाथरूम में स्टीम भर जाएगा और अपने बेबी को लेकर जाना है। फिर बेबी के साथ 15 से 20 मिनट तक वहाँ पर रहना है। तो जो भी स्टीम की हवा होगी वो बेबी के बॉडी में जाएगी और जो भी उसकी नाक ब्लॉक होगी या तो उसकी जो बलगम जमा होगा उसके चेस्ट पे, वो क्लियर हो जाएगा, वो पॉटी के थ्रू निकल जाएगा और बेबी अच्छा फील करने लगेगा। अगर आपके पास वो स्टीमर ना हो तो आप कोई भी बकेट लीजिए, अच्छे से पानी खौलता हुआ गर्म करिए और बाथरूम में यही प्रोसेस करिए, तो अभी बेबी को इससे रिलीफ मिल जाता है। फिर जो तीसरा हमारा जो उपचार है बहुत ही अच्छा है और वो बहुत बेबी को बहुत ही ज़्यादा जल्दी रिकवर करता है और रिलीफ देता है, वो है ऑयल मसाज। ये ऑयल मसाज में हमें मस्टर्ड ऑयल का हम इसमें यूज़ करते हैं। मस्टर्ड ऑयल हमें मिक्स बनाना है, उसके लिए हमें चाहिए 3 से 4 चम्मच मस्टर्ड ऑयल, 2-3 लहसुन की कलियां कटी हुई और आधा चम्मच अजवाइन। फिर हमें मस्टर्ड ऑयल को गैस पर रखना है, अच्छे से जब तेल खौल जाए तब हमें लहसुन डाल देना है और जब लहसुन गोल्डन ब्राउन हो जाए फिर हमें अजवाइन डाल देनी है। हमें लहसुन और अजवाइन को जलाना नहीं है, सिर्फ गोल्डन ब्राउन करना है, फिर गैस बंद कर देना है। फिर जब वो ऑयल एकदम लाइट वार्म हो जाए, हल्का गुनगुना हो जाए, फिर हमारे बेबी को हमें यहाँ हाथ पर, चेस्ट पर, बैक पर और जो फीट होता है तलवे वहाँ पर लगाना है और बेबी को सॉक्स पहना देना है। बेबी को अच्छे से कवर कर देना है ताकि उसे कुछ ठंडी हवा ना लगे। और एटलीस्ट आप अगर अपने बेबी को पंखे में ले जा रहे हैं तो आधे घंटे के बाद ले जाइए, और अगर एसी में अपने बच्चे को ले जा रहे हैं तो 2 घंटे बाद आप अपने बच्चे को एसी में ले जा सकते हैं। और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि अगर आपके बेबी को कफ कोल्ड है तो आप अपने बेबी को एसी में मत सुलाइए। तो ये रेमेडी भी अच्छी वर्क करती है। फिर जो हमारी दूसरी रेमेडी है वो है अजवाइन की पोटली। अजवाइन की पोटली बनाने के लिए हमें चाहिए 2-3 चम्मच रोस्टेड अजवाइन, उसे एक कपड़े में भर लेना है, पोटली बनानी है उसकी। और जब वो हल्की वार्म हो, एकदम लाइट वार्म हो, तब वो अजवाइन की पोटली बेबी की जो चेस्ट होती है वहाँ पे ऐसे ऐसे प्रेस करना है। उससे जो बेबी की नोज़ ब्लॉक होगी वो क्लियर हो जाएगी और जो चेस्ट में कफ होगा वो भी निकल जाएगा, तो बेबी को इससे रिलीफ मिल जाता है। फिर है कि हम बेबी को रेगुलरली मसाज करें। मसाज एक ऐसी चीज़ है जो बच्चों को बहुत रिलैक्स फील करवाता है। हमें बेबी को एवरीडे मसाज करना चाहिए और फिर उसके बाद गुनगुने पानी से उन्हें बाथ देना चाहिए। बाथ देने से उन लोगों का जो भी टॉक्सिन होगा वो क्लियर हो जाएगा और बेबी एकदम फ्रेश फील करते हैं। इससे भी आपका बेबी अच्छा फील करता है। और फिर दूसरी रेमेडीज़ हम वो कर सकते हैं कि अगर आप जब भी आप अपने बेबी को फीड करवाते हो तब आपका बेबी कभी फीड नहीं करता या तो थोड़ा फीड करता है फिर रुक जाता है, रोता है, या तो फिर कुछ वॉमिटिंग जैसा करता है। वो इसलिए करता है कि उसकी जो नोज़ होती है वो ब्लॉक हो जाती है, वो अच्छे से सांस नहीं ले पाता है इस वजह से।
तो इसके लिए नाजो क्लियर आता है। ये नाजो क्लियर है, इसके एक एक ड्रॉप ही नाक में डालनी है और इससे तुरंत ही अपने बेबी की जो नाक होती है वो खुल जाएगी और बेबी को सांस लेने में दिक्कत नहीं होती है। और ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ नमक वाला पानी है, ये हम घर पर भी बना सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 1/4 टेबल स्पून नमक और 1 कप बॉइल्ड वाटर। तो 1 कप बॉइल्ड पानी में हमें 1/4 टेबल स्पून नमक अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब वो ठंडा हो जाए तब ड्रॉपर के यूज से हमें बेबी के नोज़ में एक एक ड्रॉप डाल देना है। जब भी आप बेबी को फीड करवाएं उससे पहले आप बेबी के नाक में एक एक ड्रॉप डाल सकते हैं। और अगर रात को आप अपने बेबी को एसी में सुलाते हैं तो रात को भी डाल देना है एक एक ड्रॉप, और सुबह उठते ही बेबी के नाक में एक एक ड्रॉप डाल देना है। तो बेबी की जो नाक होगी वो ब्लॉक नहीं होगी, वो खुली रहेगी। और फिर दूसरी बात ये कि आप अगर ब्रेस्ट फीड करवा रहे हो आपके बेबी को और आपके बेबी के सर्दी जुकाम ठीक नहीं हुआ है, तब तक आपको भी कुछ ठंडा खाना नहीं खाना है, कुछ ठंडा फूड नहीं लेना है। अगर आप कुछ ठंडा खाओगी तो आपके बेबी की सर्दी और जुकाम ठीक नहीं होगा। और आप अपने बेबी को हाइड्रेट रखिए, अपने बेबी को रेगुलरली ब्रेस्ट फीड करवाइए और आपके जो ब्रेस्ट फीडिंग के सेशन है वो बढ़ाते रहिए। जितना आपका बेबी ब्रेस्ट फीड पर रहेगा उतना वो जल्दी रिकवर होगा, उसको जल्दी रिलीफ मिल जाएगा। और फिर जो बच्चे 6 महीने के ऊपर हैं उनको जो सर्दी खांसी हो रही है तो उनके लिए लिक्विड फूड होता है। लिक्विड फूड में हम बेबी को क्या दे सकते हैं? लिक्विड फूड में हमें देना है गर्म पानी, जो गुनगुना, सब गुनगुना ही देना है, बहुत ज़्यादा गर्म भी हमें हमारे बच्चे को नहीं देना है। गर्म पानी, फिर सूप हमें किसी का भी सूप हम दे सकते हैं, जैसे कि चिकन सूप हो गया, टोमेटो सूप, पालक सूप, मिक्स वेज सूप, कोई भी सूप हम बेबी को दे सकते हैं। और गर्म पानी, थोड़ा थोड़ा गुनगुना सा पानी हमें हमारे बेबी को देना है। जब भी वो लोग ऐसा गर्म पानी लेंगे तो उनकी जो चेस्ट में बलगम होगी वो एकदम क्लियर हो जाएगी, उनकी पॉटी के थ्रू वो निकल जाएगी और बेबी जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर आपके बेबी को बुखार भी आ रहा हो तो आप अपने बेबी को बाथ मत दीजिए, सिर्फ उन्हें स्पॉन्ज कर दीजिए, तो अभी बेबी को अच्छा लगेगा। उन्हें बाथ देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप इस रेमेडी को करते हैं तो इससे आपको ज़रूरी आपके बेबी को आराम मिल जाएगा। अगर आपके बेबी को 4 से 5 दिन तक कुछ आराम नहीं मिल रहा है, रिलीफ नहीं हो रहा है, तो आप ज़रूर अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।